तो लिस्ट तो यार नहीं देखा, मोबाइल में लिस्ट कोई यार क्या क्या हुआ क्या सब इतना दिन वो जमा कर रहे, दूसरे बाद हम गल रहे तो पगलवा जो बेटी आन रहे तो वो तो गलत करेंगे। नहीं, हम सरवनवा की बात नहीं कर रहे हैं, प्रधनवा की बात कर रहे हैं। प्रधनवा को मैंने 150 रुपया भी देके आया था। वो क्या है, वो तो एंट्री है। 150 रुपया भी मैंने दिया था उसको चंदानी की दुकान पे। अभी भर गई है। पूछा हमारा है भी नहीं आता था, भी नहीं आता था, पता नहीं आता। पैसा देते हैं क्या पानी लाने? दसो देते हैं ना, झूठ बोल रहा है। देते हैं। तभी तू पानी भूखे हाथ ले जा। सच सच बता दे सूरज, देते हैं ना 10 रुपया, फिर झूठ